अस्सलामुअलैकुम। हाँ जी, ट्रक ट्राली आया खड़ा है, वो टिब्बा लगा भी है। उस बाद उत्थे चल रहे हैं। फिलहाल तकरीबन 2 घंटे वारा है भी है। फिलहाल इतना ही पानी लैने 2 घंटों तो बाद मुड़ उत्थे चल जाए। तो वो सामने कला दाई 2 किले इतों आगा 2 किले सफ़र है भी है। उतों चल रहे हैं। थोड़ा जिहा झोना लाया हमने परिंदा वास्ते। परिंदा नूं खवाइए यार, वो आंडे ही नहीं दे रहा। पता नहीं क्या रोल है, उन्होंने खुराक ही नहीं सही तरीके नाल पूरी हो रही। उत्थों चलते ताज़ा ताज़ा झोना ले हमने परिंदा नूं पैने। परिंदे खमसन एक्टिव रसन मौजा मार सन दाई। मतलब झोना तोड़न पहुँच चुके हैं जनाब। मैं तोड़ लिया थोड़ा जिहा, बस इतना ही काफ़ी है। तो फसल है झोने की, तो थोड़ा जिहा डिग्गा होया। ये तकरीबन ही अज या कल नूं कटाई हो जासी इहदी। वो सामने डेरा है, उत्थे मशीन आई हुई है। परली साइड ते कटाई होंदा पई है। ते
झोना जनाब माशाल्लाह झोना चंगा खड़ा मैनू थोड़ा जिहा चाहिदा ये मैं तोड़ लिया चेक करो। तो हुण आपां चलदे हैं घर परिंदा वास्ते थोड़ा चलते परिंदा नूं पैने हैं क्योंकि झोना परिंदे बड़े शौक नाल खांदे ने मेरे। चलते परिंदा नूं पैने हैं मुड़ वेखदे हैं भी कितने शौक नाल खांदे। मैं कल दा सोचण लगा हूँ भी चलिए तोड़ आवीए लेकिन टाइम नहीं मिला। तो बस हुण मैं आख्या चलो हुण चलदे हैं पानी लग गया है थोड़ा जिहा पानी रह गया है। वो हुण तकरीबन ही पिछले टाइम शामी ट्यूबवैल चला तो मकई नूं पानी लावना उस तो बाद मुड़ आपां वेले जनाब। ये सामने मकई खलोती है गाह बड़ा भी आ झोना हुण परिंदा नूं पैने हैं हुण चेक करने हैं भी खंदे कि नहीं खंदे। वो उत्ते बैठे हैं पहले बहुत ज़्यादा होंदे हैं परिंदे मेरे कोल खुड्डा भरा होया है। पिछली गर्मियों दे विच बीमारी पई ख़त्म हो गया हुण 3 बच्चे इन्होंने मटकियां मली हुई हैं वो एक थल्ले वाली हुण मुड़ अंडे देवन नूं तैयार है। हुण चेक करने हैं भी ये खंदे नहीं या नहीं खंदे। हुण चेक करने हैं वेट करने हैं थोड़ा जिहा। एक थल्ले आ गई है खंदा भी है बाकी 2 उत्ते बैठे ने वो भी आ जांदे ने। लो दूसरी मादी भी आ गई अच्छे खांदे पैन ना शौक नाल। तीसरी मादी भी आ गई। लो जी 3 परिंदे मेरे को पहले बहुत ज़्यादा होंगे ना खुड्डा मेरा भरा होया है बीमारी पई है सारे ख़त्म हो गए। ये भी मैं किसी नूं दे छड्डे हैं तो उन्हें वापसी मोड़ दिते हैं मैंने। देखो माशाल्लाह कितने शौक नाल खा रहे हैं झोना। नारे दोवें सफेद ते परला ग्रीन जिन्हें विच ब्लैक है ब्लैक ते ग्रीन वो भी नहीं हाँ वो भी मादी है तो सफेद ये भी मादी है एक नारे भी है। हुण इन्होंने मटकियां मलियां न अपनियां अपनियां शायद आंडे दे मैनूं दसन दी ना।